आइसक्रीम खाने से क्या कफ होती है? सबको नहीं होता है, बहुत बच्चे जो आइसक्रीम खाते हैं उनको कुछ नहीं होता है, बट येस कुछ बच्चे रहते हैं जो प्रोन रहते हैं कि जैसे ही थोड़ा भी बहुत ज़्यादा ठंडा पी लिया या ठंडा खा लिया तो उनको इरिटेशन होता है एंड इरिटेशन के कारण दे स्टार्ट कफिंग या स्नीजिंग। बट ये आप देखेंगे ना, दिस विल लास्ट फॉर 24 to 48 आवर्स एंड उसके बाद वो चला जाता है। मुझे नहीं लगता कि आपको पैनिक होना चाहिए और कोई पेरेंट्स पैनिक भी नहीं होता है, बहुत कम होते हैं जो पैनिक होते हैं। और अगर ये बहुत टाइम तक चल रहा है और इसके साथ फीवर भी आ गया तो समझ लो कि बच्चे को पहले से एक वायरल इन्फेक्शन या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है और ये आइसक्रीम ने उसको एक्सेसरेट कर दिया। Watch full episode on Dr. Aanchal MD YouTube channel.